بسم الله الرحمن الرحيم والمستعين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الذين يتبعون النبي الرسول الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم وقال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم قابل القدر بزرگوں لائق احترام حاضرین گرامی نوجوان دوستو پیارے بھائی اللہ رب العالمین کے فضل و احسان سے ہم اور آپ ایک دینی مجلس اور دینی اجتماع کے اندر جمع اور اکٹھا بلا شبہ یہ مجلسیں بہت سارے فوائد اور برکات و ثمرات کا ذریعہ اور سبب اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ الہ العالمین ہماری آپ کی سب کی حاضری کو قبول فرمائے ہمارے اور آپ کے لیے اسے رفع درجات کا سبب اور ذریعہ بنائے ہمارے گناہوں کی مغفرت اور بخشش کا وسیلہ اور سامان آمین دینی بھائیوں محترم بزرگوں نوجوان دوستوں قبل اس کے کہ میں اپنی بات کا آغاز کروں اس سے پہلے ایک بنیادی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قرب قیامت کی علامات اور نشانیوں میں سے ایک اہم نشانی اور ایک اہم علامت اور امارت یہ ہوگی کہ علم بہت زیادہ پھیل جائے علم کی کوئی بھوک اور پیاس لوگوں کو نہیں رہے گی اور نہ زیادہ لوگ جاہل بچیں گے بہت سارے مسائل بہت سارے احکام بہت ساری دین کی باتیں لوگوں کو معلوم ہوں گی لیکن مسئلہ کہاں ہوگا مسئلہ وہاں کھڑا ہوگا کہ لوگ علم کے باوجود اس علم پر عمل نہیں کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ علم بہت زیادہ پھیل جائے
लेकिन लोग उस इल्म पर अमल नहीं करें। आज देखिए इंफॉर्मेशन, इत्तला और इबलाग के ज़राए और वसाइल हमारे और आपके बीच में आम हैं। हर आदमी बड़ी आसानी से बहुत सारे मसाइल सीख लेता है, जान लेता है। आज घर बैठे उसको दीन की बातें मिलती हैं, पहुंचती हैं। हाँ, व्हाट्सएप के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए, मोबाइल के मैसेज के ज़रिए, हाँ वीडियो और इसी तरीके से बहुत सारे, हाँ टेलीविज़न के ज़रिए से बहुत सारे इबलाग और तरसील और इंफॉर्मेशन और हाँ तबलीग और एसाद के ज़राए मौजूद हों। और आदमी पहुँचता भी है उसके पास, इल्म जानता भी है, बहुत सारे मसाइल सीखता भी है, हाँ, लेकिन उस पर अमल की कमी है। बहुत सारे लोग जानते हैं कि हमको ये करना चाहिए, बहुत सारे लोग जानते हैं हमको ये करना चाहिए। सहाबे कराम को देख लीजिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार हाँ कोई चीज़ उनको बताते हैं तो फिर वो दोबारा कहते हैं कि ज़िंदगी भर हमारा यही मामूल रहा। सहाबे कराम की ज़िंदगियों को देखिए, कोई एक छोटी सी मामूली बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें सिखाते हैं तो उसके बाद वो कहते हैं कि उसके बाद ज़िंदगी भर हमारा यही अमल रहा, हमने उसको अपनी ज़िंदगी में कभी छोड़ा नहीं। तो हमारा हाल कुछ उल्टा। हम बहुत सारी चीज़ें मेरे भाइयों जानते हैं, मालूम है हमें, हमारे इल्म में है, लेकिन हम अमल नहीं करते। और एक और चीज़ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब रब्बे करीम के हुजूर लोग खड़े होंगे तो वहाँ जब तक बाद रिवायतों में चार, बाद रिवायतों में पाँच के अल्फाज आए, उनके बारे में सवाल नहीं कर लिया जाएगा, बंदे के कदम वहाँ से आगे नहीं हट सकते। हाँ, उसी में से एक बंदे का इल्म, उसके बारे में पूछा जाएगा कि तुमने अपने इल्म पर अमल कितना किया। जब तक इस सवाल का जवाब वो नहीं दे लेगा, उसके पांव में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि हरकत नहीं होगी। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो अपने पांव को आगे नहीं ले जा सकता, वो आगे हट ही नहीं सकता, बढ़ ही नहीं सकता। तो मसला ये है कि हम अगर कोई चीज़ जाने और सीखें तो इस जज्बे और इस नीयत से कि हम उस पर अमल करें, और अगर इल्म है तो अमल करें। हमारे इस इल्म का हाँ तकादा और उसका यही अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुतालबा है कि जो तुम्हारे पास थोड़ा बहुत इल्म है दीन का, शरीयत का, कुरान और सुन्नत का, अल्लाह के बारे में उसकी मार्फत का, जितना भी तुम्हें इल्म है उस पर तुम कमा हक़ सही ढंग से अमल करो। मेरे भाइयों, बड़ा अजीब व गरीब उनवान, आज मुसलमान बहुत सारे मसाइल से दो चार, बहुत सारी परेशानियां उनको घेरे हुए हैं। कुछ उन्होंने खुद अपने लिए पाल लिया है और कुछ दूसरे लोगों ने उनके ऊपर ला करके डाल दिया। उसी में से एक बहुत बड़ा मसला ये यहाँ के जिम्मेदारों ने ये उन्वान डाला, मर्द भी बिकते हैं जहेज के लिए। ये आज हमारे माहौल के तनाजुर में हमारा समाजी जो मुआशरा है, जो मसला है, इसके हवाले से ये बहुत बड़ी बीमारी और ये बहुत बड़ा मुआशरती मसला है और ये बहुत बड़ी समाजी लानत है, रोग है, बीमारी है और एक नासूर है जिसने हमारी तहजीब, हमारी सकाफत, हमारे कल्चर और हमारे दीन को बहुत ज़्यादा हद तक कमज़ोर किया। मसला ये है कि लोग इस तरह की जब बातें आती हैं तो उसमें तलखी होती है, सच्चाई में कड़वाहट होती है। लोग बोलते हैं कि इस तरह की बातें की जाती हैं, लेकिन मेरे भाइयों, कहीं ना कहीं हमें और आपको इस बात पर नज़र सानी करने की ज़रूरत है कि आज देखिए बेहयाई, बुरियानी, फहाशी, बदकारी, जनाकारी समाज में कितना आम है। उसकी वजह कभी गौर करते हैं कि कहीं हम इन गुनाहों के पीछे कुछ ना कुछ शरीक हैं, हम कहीं ना कहीं इसके पार्टनर हैं। जो आज समाज की सूरत हाल है, जो समाज में उरियानियत, फहाशी, बदकारी, बेहयाई, हाँ बेशर्मी और ये सारी जनाकारी और ये सारी वबाएं और बीमारियां और ये खबीस अमराज फैले हुए हैं, कहीं ना कहीं हमारा उसमें रोल है, हम उसमें कहीं ना कहीं शरीके कार हैं। हाँ, चाहे वो हाँ बातनी तौर से या जाहिरी तौर से।
आज समाज में जो जिनाकारी, बदकारी, उरियानियत, शर्मगाहों और इफ्फत व आबरू की तिजारत और उसका कारोबार मुसलमानों के घरों में, मुसलमानों की नौजवान लड़कियां अपनी इफ्फत व आबरू को नीलाम कर रही, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जो अल्लाह ने नौजवान अपनी इफ्फत व आबरू को महफूज और सालिम नहीं रख पा रहे, वो अपने आप को गुनाह में ढकेल रहे हैं। अल्लाह की मासियत, अल्लाह की नाफरमानी, गुनाह का काम करते हैं। ये सारी चीज़ें मेरे भाइयों क्यों है? कभी हम देखें निकाह शादी, मैं दो तीन बातों पे गुफ्तगू करने की कोशिश करूँगा। एक तो ये कि निकाह की कितनी तरगीब दी गई है इस्लामी शरीयत, कितना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसका हुक्म दिया है, कितनी ताकीद के साथ इसकी तरगीब दी है, वो आपको बहुत गहरा अच्छी तरह से मालूम है, थोड़ी सी तस्कीर के लिए। दूसरे ये कि निकाह का को आम किया जाए, और तीसरी जो बात है कि निकाह जब आम करना आप चाहेंगे तो निकाह को आसान बनाना पड़ेगा। ये निकाह शादी ब्याह तमाम अंबियाए कराम की सुन्नत, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा हमने नबियों के जोड़े बनाए, उनको बीवियां दी, उनकी नस्लों को उनका सिलसिला शुरू किया, उन्हें आलो औलाद अता किया। हजरत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक रिवायत है, नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया चार चीज़ें अम्बिया और रसूल की सुन्नत रहे, अरबउन मिन सुननिल मुरसलीन, चार चीज़ें अम्बिया और रसूलों की सुन्नत रही हैं, अल हया व तअत्तुर व निकाह व सेवा औ कमा कला सल्लल्लाहु, शर्म व हया नंबर एक। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा चार चीज़ें, ये तमाम अम्बियाए किराम की सुन्नत रही है, अम्बिया के दरमियान मौजूद थी। नंबर एक शर्म व हया, अम्बियाए किराम बड़े शर्मीले हुआ, बहुत ही हया और शर्म वाले होते थे, उनके यहाँ अपनी हया और शर्म का बहुत लिहाज होता था, वो बेहयाई का काम नहीं करते थे, अपनी गुफ्तगू में, अपने कौल में, अपने गुफ्तार में, अपने रहन सहन चाल चलन में, हर जगह वो अपने आप को हया और शर्म की पाबंदियों में रखा करते। दूसरे का तअत्तुर, दूसरी जो तमाम अंबिया और रसूल की सुन्नत रही है, खुशबू का इस्तेमाल करना, इत्र का इस्तेमाल करना, खुशबू लगाना। और तीसरे का सेवाक, मिसवाक करना, ये भी अंबियाए कराम की सुन्नत रही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी प्यारी सुन्नत थी मेरे भाई। अल्लाह के नबी सोते हैं तो मिसवाक, जागते हैं तो मिसवाक, घर से बाहर से तशरीफ लाते हैं घर के अंदर तो मिसवाक, हाँ अल्लाह के नबी वजू करते हैं तो मिसवाक, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी प्यारी सुन्नत। हत्ता के नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफर आखरत, आपकी जिंदगी के आखिरी अय्याम, आखिरी घड़ियां, हाँ उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक में मिसवाक थी। मैं आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती है कि जब नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी के आखिरी लम्हे तक मेरे पास मौजूद थे, अब्दुर्रहमान हमारे पास आए, उनके हाथ में मिसवाक थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना प्यार था मिसवाक से, आपकी निगाहें उस पर टकटकी लगाए हुए थी। आखिरी लम्हे में माँ आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा समझ गई कि नबी कायनात की चाहत और आपका इरादा यह है कि मिसवाक मेरे मुंह में डाल दिया जाए। माँ आयशा कहती है कि मैंने अपनी हाँ जबान से उसको नरम किया, पूछा और उसके रेशे बनाए और नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक में उस मिसवाक को डाल दिया। हाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक में पता ये चला कि सबसे जो आखिरी लुआब गया वो माई आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का लुआब था, उन्होंने मिसवाक को पूछ करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह मुबारक। तो बहरहाल कहने का मतलब यह है हाँ कि निकाह करना, खुशबू का इस्तेमाल करना, हाँ अल्लाह के नबी कहते हैं कि अगर मेरी उम्मत के लिए बात गिरा न गुजरती, हाँ कि वो हर नमाज के वक्त मिसवाक करें, बहुत भारी काम हो जाता तो मैं उन्हें हुक्म दे देता कि तुम ऐसा करो, तो मेरे नबी की बड़ी प्यारी सुन्नत थी मेरे भाइयों, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी फजीलतें भी बयान की। चौथे क्या है? अन निकाह, निकाह करना, शादियां करना। तमाम अंबियाए कराम अलैहिम सलात व तस्लीम ने शादियाँ की और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादियाँ की,
और सहाबे कराम को उसकी तरगीब दी, हत्ता के नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ताकीद के साथ हुक्म दिया निकाह। आपको मालूम है वो कुछ सहाबा आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का हाल दरियाफ्त करने के लिए। हाँ, अजवाज मुतहरात में से किसी से पूछा कि अल्लाह के नबी क्या करते हैं। हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत का हाल लोगों से बयान कर दिया गया। उनमें से लोगों ने कहा कि नबी कायनात के सारे अगले और पिछले गुनाह माफ कर दिए गए। हाँ, हमारी इबादतें आपके मुकाबले में बहुत कम है। एक आदमी ने कहा हम रोजा ही रखेंगे, नहीं छोड़ेंगे। एक आदमी ने कहा हम कब रात पर नमाज पढ़ेंगे कभी, हाँ सोएंगे ही नहीं। और तीसरे आदमी ने कहा कि अब हम शादी ही नहीं करेंगे, अल्लाह की इबादत ही करेंगे। मेरे भाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये बात मालूम हुई तो आपने बुलाया और कहा कि अय मेरे सहाबा, तुम लोगों ने इस तरह की बात का इजहार किया है। तुम लोगों को मालूम है कि मैं रात को कयामुल लैल भी करता हूँ, सोता भी हूँ, मैं रोजे भी रखता हूँ, इफ्तार भी करता हूँ, और इसी तरीके से मेरे पास बीवियां भी हैं, मैंने निकाह भी किया है, मैं बीवियों से मिलता भी हूँ। हाँ, और कहा कि ये सारी चीज़ें मेरी सुन्नत हैं। फमन रजिबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, जो मेरी सुन्नत से एराज करेगा वो मेरे तरीके पर नहीं है, मेरी शरीयत पर नहीं है, मेरी सुन्नत से वो एराज कर रहा है मेरे। तो सहाबा में से किसी ने कहा मैं शादी नहीं करूंगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं, तुम्हारे लिए चीज़ दुरुस्त नहीं है। क्यों मेरे भाइयों, ये इंसान की फितरत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान की फितरत में डाल दिया है। इंसान अगर आज जिस्मानी तौर पे इस लायक है, हाँ, कि सारे आज़ा और जवारे उसके अगर उसके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ठीक ठाक रखे हैं, आप बहुत सारे ऐसे आपको मिलेंगे जिनके यहाँ शहवानी ताकत नहीं है, मर्दानगी की कुव्वत नहीं है, हाँ, जिन्हें उससे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने महरूम रखा है। लेकिन फितरी तौर पर इंसान की जिंदगी का यह तकादा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर इंसान के अंदर ये फितरत डाल दी है, ये वदियत कर दी है, हाँ, कि इंसान एक मर्द एक बीवी का मोहताज है, एक बीवी एक शौहर का मोहताज है। अगर कोई कितना भी पारसा बनना चाहे और कहे कि हम यूं ही अपनी जिंदगी गुजार लेंगे, तो या तो इंसान, हाँ, उस अपने फितरत के खिलाफ कोई काम करेगा, गुनाह के दूसरे जराए इस्तेमाल करेगा, और या तो, हाँ, वो अपने आप को सही तरीके से उसका इस्तेमाल करने का रास्ता बनाएगा। तो इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फितरत पे डाल दी, और फितरत में जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने डाल दिया, ऐसा नहीं किया कि आप उस फितरत को कुचल दीजिए। सहाबा आते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, पूछते थे कि ऐ अल्लाह के नबी, हम लोग खसी हो जाएं, हाँ, अपनी मर्दानगी की कुव्वत को खत्म कर डालें। अल्लाह के नबी ने कहा नहीं, ये फितरत है तुम्हारी, अल्लाह ने तुम्हारे अंदर डाल दिया है। उसका तरीका यह है कि तुम शादियां करो, निकाह करो, बीवियां लाओ, हाँ, और अपनी इस फितरत का तकादा को इसको पूरा करो। ये तुम्हारी इंसानी जरूरत है, तुम्हारी फितरी जरूरत है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें इसकी इजाजत दी है मेरे। हाँ, इसीलिए आदमी कोई कहे, हाँ, कि मैं बड़ा नेक हूं, बिना शादी की जिंदगी गुजार लूंगा, तो ये महाल, ये नामुमकिन है। हाँ, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी शिद्दत के साथ सहाबे किराम को ताकीद किया करते थे, हाँ, कि तुम लोग शादियां करो। हत्ता के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया, हाँ, कि एक आदमी, हाँ, बहुत ऐसा भी हो सकता है कि मर्दानगी की ताकत उसके अंदर ज्यादा है या उसकी शहवानी ख्वाहिशात ज्यादा है, हाँ, एक बीवी से उसकी जरूरतें तकमील नहीं हो सकती है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि फन के हुमा ताबलकुम मिनन निसा मतना व थुलासा व रुबा, हाँ, कहा कि तीन बीवियां, दो बीवियां, हाँ, चार बीवियां, जितने तुम्हारी जरूरत हो तुम उतनी शादियां करो। हाँ, फैन खिब तुम अल्लाह तादिलू, हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अगर उलमाए किराम ने जिक्र किया मेरे भाइयों कि निकाह के लिए, हाँ, तअद्दुद असल है, एक से ज़ायद बीवियां, ये तो हमारे समाज की खराबी है। सहाबे किराम में आप देख डालिए, बहुत कम सहाबा आपकी जिंदगियों में ऐसे मिलेंगे, हाँ, जिनके यहाँ एक बीवियां रहे। अंबियाए किराम की जिंदगियों को देख डालिए, ये हमारे समाज हिंदुआना रसूम व रवाज से जो हम लोग मरूब हैं और उसका गलबा है, हमारी तहजीब पे उसके असरात और उसकी छाप जो पड़ी हुई है, हाँ, कहीं ना कहीं मेरे भाइयों, हाँ, उसी में से एक ये भी है कि एक से ज़ायद बीवियां रखना, हाँ, ये हमारे यहाँ मायूब समझा जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा असल यही है,
कि तुम एक से ज़ायद बीवियां रखो, अगर तुम्हें अदल व इंसाफ का ये खदशा है कि तुम इंसाफ नहीं कर पाओगे, तुम्हें इस बात का डर है कि तुम अपनी बीवियों के साथ दरमियान इंसाफ से काम नहीं ले पाओगे, तब एक पर इत्तफा करो। अब इसलिए मेरे भाइयों, कहने का मतलब यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि इंसान की जितनी जरूरत है वो शादी करे, निकाह करे, जायज तरीके से अपनी इस फितरत की तकमील करे, उसको खत्म ना करे। खसी होने की इजाजत शरीयत ने नहीं दी, और ना ही शरीयत ने इस बात की इजाजत दी कि आदमी गुनाह के काम करे। किसी भी हाल में आदमी के लिए गुंजाइश और जायज नहीं है, हाँ कि वो चाहे मर्द हो या औरत हो। इसीलिए मेरे भाइयों, आज देखिए हमारे समाज के अंदर जो गुनाह आम है, हाँ कहीं ना कहीं ये एक बीवी का जो कंसेप्ट और तसव्वुर है, इसकी एक बहुत बड़ी बीमारी जो हमारे यहाँ है कि दूसरी बीवियों से शादियां ना करना। आज मुतल्लका औरतें, आज कोई बेवा हो जाए, हाँ तो वो बेचारी, हाँ अगर जवानी में उसका शौहर इंतकाल कर गया तो फिर उसका दूसरे शौहर के पास, हाँ दूसरे लोगों के लिए उससे निकाह करना बड़ी मुश्किल बात हो जाती है। लोग उसको अपनी जौसियत में लाने के लिए तैयार नहीं होते हैं। हमारे असलाफ में देखिए बहुत सारे लोग इस बात की तहरीक चलाते थे, हाँ कि बेवा औरतों की शादी कराई जाए, बेवा औरतों का निकाह कराया जाए। उसका मतलब क्यों है? मतलब यह है कि हाँ, जिसकी वजह से यह इंसान की फितरत है, अगर इंसान अगर अपनी इस फितरत के खिलाफ जाएगा तो फिर उसे गुनाह के काम करने पड़ेंगे। इसलिए मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर बड़ी ताकीद के साथ इसीलिए नौजवानों को मुखातब करके कहा, हाँ कि या माशर शबाब मन इस्तता मिनकुम अलबा फलयतजव्वज फइन्नहु अगद्दु लिलबसर व अहसनु लिलफर्ज। हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फइन लम यस्ततिफ अलैहि बिस्सौम फइन्नहु लहू वेजा। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ नौजवानों की जमात, तुम जब जवान हो जाओ हाँ तो शादियां कर लो, निकाह करो। हाँ, या माशर शबाब मन जब तुम्हारे अंदर जवानी आ जाए, मर्दानगी की शहवानी ताकत और कुवत हो, हाँ नानो नफका की कुवत बर्दाश्त ताकत हो, हाँ नानो नफका अपनी बीवी का खर्च खराजात बर्दाश्त कर सकते हो, तो चाहिए कि तुम शादी कर लो। फइन्नहु अगद्दु लिलबसर व अहसनु लिलफर्ज। हाँ, ये तुम्हारी शर्मगाह को नीची रखने और तुम्हारी शर्मगाह की हिफाजत और तुम्हारी निगाह को नीची रखने का एक जरिया और सामान है। आदमी अगर नहीं निगाह, हाँ शादी नहीं करेगा तो जाहिर सी बात है वो अपनी निगाह का गलत इस्तेमाल करेगा, वो अपनी शर्मगाह का गलत इस्तेमाल करेगा। ये फितरत है। अब वो चाहे किसी बीवी के पास जाए, चाहे दूसरे जो गलत तरीके हाँ लोगों के अंदर राइज है वो उनको अपनाए, लेकिन वो अपनी फितरत की तकमील के लिए कोई ना कोई रास्ता जरूर अपनाएगा। ये इंसान की फितरत है, या तो खसी हो जाए, या तो अपनी जवानी और मर्दानगी के इस्तेमाल के लिए, अपनी शहवानी ताकत के इस्तेमाल और इजहार के लिए कोई ना कोई गलत तरीका अपनाएगा। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ कि तुम्हारे लिए जरूरी है कि अगर तुम्हारे अंदर मर्दानगी की कुव्वत और ताकत है तो तुम शादी करो। अब अगर कोई मजबूरी है तुम्हारे अंदर, तुम्हारे लिए कोई परेशानी ऐसी रुकावटें हैं जिनकी बिना पर तुम शादी नहीं कर सकते हो, तो तुम क्या करो, रोजे का एहतमाम करो। वाले कभी सौम फैन हो लो भेजा, हाँ खसीमत हो, हाँ चंद दिन अगर रुकावटें हैं माँ बाप के लिए, लड़के के लिए। आप देखिए मेरे भाइयों, हाँ माँ बाप का क्या हाल है, लड़का पीएचडी करता है, जवान लड़का हाँ डॉक्टरेट की डिग्री ले रहा है, 30-35 साल का हो गया, माँ बाप के पास कोई लड़का रिश्ता लेकर के पहुंचता है तो माँ बाप बोलते हैं अभी मेरा बेटा पढ़ रहा है, जवान नहीं हुआ। 35 साल का बच्चा शादी के लायक नहीं हुआ है, 20 साल 25 साल की बच्ची शादी के लायक नहीं हुई है। अब समाज के अंदर क्या होगा, आज क्या हो रहा है? कभी आप हाँ अपनी निगाहें हकीकत भी से इस बात पे गौर करते हैं, देखते हैं कि जवान लड़के और लड़कियां जिन्होंने वक्त होने के बाद शादियां नहीं की हैं, क्या वो गुनाहों से मासूम हैं? क्या वो गलत कार्यों से महफूज हैं? चाहे वो अपनी निगाह का गलत इस्तेमाल करते हैं और यहां तक हद आ जाती है कि वो अपनी शर्मगाहों का गलत इस्तेमाल करते हैं। इसलिए निकाह की वक्त पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी तरगीब दी है। माँ और बाप की जिम्मेदारी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि तुम लोग मालदारी हाँ ना होने की बिना पर फकर और मोहताजगी के डर से तुम शादियां नहीं करते हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा हाँ कि अगर तुम मालदार नहीं हो, शादियां नहीं करते हो फकर और मोहताजगी के डर से, तो ऐसा है अल्लाह रब्बुल आलमीन मुमकिन है कि तुम्हारी शादी होने के बाद तुम्हें मालदार कर दे। आज हमारे माँ और बाप भी कहते हैं,
हमारा नौजवान भी कहता है मेरे भाइयों, हाँ हमारी ये इनकी बेटियां जवान हो गई, लड़का नौजवान है, बालिग हो गया, 25 साल 30 साल का हो गया, माँ और बाप को समझ में नहीं आता है कि ये शादी के लायक हो गया। बहुत सारे उसके यहाँ तकल्लुफात हैं, बहुत सारी रुकावटें बनी हुई हैं, और उसके मेयार और उसके लेवल का रिश्ता उसे नहीं मिल रहा है। बहुत सारे हम लड़का गुनाह कर रहा है या नहीं कर रहा है, माँ और बाप को कोई फिक्र नहीं। मैंने बताया मेरे भाइयों कि ऐसी हकीकतें हैं, ये ऐसी सच्चाइयां हैं, जब इन पर बात की जाती है तो लोगों को थोड़ी सी तल्ख लगती है, ये बातें थोड़ी सी कड़वी लगती हैं, लेकिन ये समाजी हमारे जो हालात हैं और जो हमारे मुआशरती हाँ सूरत हाल है मेरे भाइयों, कभी आप गौर करते हैं कि इसमें हमारा कितना हाँ रोल है और हम इसमें कितने शरीक हैं, हाँ हमने इसमें कितना अपना कंट्रीब्यूट दिया है कि हम समाज की बर्बादी के लिए कितने जिम्मेदार हैं। आज माँ और बाप वक्त पर अपनी बच्चियों की शादी नहीं करते, आज माँ और बाप अपने लड़कों की शादी नहीं करते, आज नौजवान बोलता है कि पांव पर खड़े हो जाएंगे तब शादी करेंगे, कारोबारी लिहाज से नौकरी पा जाएंगे और क्या क्या, ये सारे मेरे भाइयों ये सारी रुकावटें इस्लाम के अंदर पसंदीदा नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वा अनकिहुल अयामा मिनकुम वस्सालिहीन मिन इबादिकुम व इमाइकुम, हाँ तुम अपनी लौंडियों का, अपने गुलामों का, अपने गरीब लोगों का कराओ, आई यकूनु फकरा युग्निहुमुल्लाह, अगर ये लोग मुहताज होंगे, अगर ये लोग बेकस बेसहारा होंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने फजल व एहसान से उन्हें मालदार बना सकता है। सहाबे किराम की जिंदगियों को देखिए, कितने सहाबा की जिंदगियों की मिसालें मौजूद है, हाँ हजरत ज़ुबैर इब्ने अव्वाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ले लीजिए, हाँ के मालदारी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शादी के बाद उन्हें दी और बहुत बड़े मालदार हो गए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने माल दौलत से नवाजा। तो मेरे भाइयों ये आदमी की मालदारी के सराय और असबाब में से है, हाँ एक कुंजी है रोजी के इजाफे में से, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन निकाह की बना पर लोगों को मालदार बना सकता है। तो अल्लाह ने वहां क्या कहा, अनकहुल आयामा, परस्तों को मुखातब करके कहा तुम लोग निकाह कराओ, तुम लोग निकाह कराओ अपनी अपनी लौंडियों के, अपने गुलामों के, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। तो सरपरस्तों की जिम्मेदारी है कि वक्त पर, हाँ इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लड़की, हाँ लड़की वाले के पास अगर कोई लड़का पैगामे निकाह लेकर के आए। आज मेरे भाइयों हाँ क्या हाल है, सूरत हाल है हमारी और आपकी, आज हर आदमी, आज ये जहेज की जो लानत दिन ब दिन परवान चढ़ती जा रही है, ये उसकी एक वजह ये भी है कि आज आदमी अपने मेयार का रिश्ता कई सालों तक ढूंढता है। एक सरपरस्त, एक गार्जियन अपनी बेटी का रिश्ता, हाँ वो सोचता है कि मैं बहुत बड़ा जमींदार हूँ, मैं बहुत बड़ा कारोबारी हूँ, मेरे पास कई फ्लैट्स हैं, हाँ तो हमारा दामाद जो हो वो भी उसी कारोबारी पैमाने का हो, वो भी उसी तरह जमींदार हो, वो भी उसी तरह से बहुत बड़ा मालदार हो, वो भी उसी तरीके से बहुत समाज के अंदर इज्जत और हाँ बहुत बड़ा नुमाया मकाम रखता हो। उसकी तलाश में कई कई साल तक अपनी बेटियों को वो बैठा करके रखता है, हाँ नहीं मिलता उसके मेयार का रिश्ता। अब इसी में क्या होता है मेरे भाइयों, ये जो खरीदारी हो रही है, अगर समाज के अंदर एक लड़का हाँ इंजीनियर बन करके निकला, बहुत बड़े पोस्ट पर पहुंच गया, तो अब समाज को बहुत सारे दलाल भी आज, हाँ आज मुसलमानों की शादियां में दलाली हो रही है, कहा बस्ती बस्ती में लोग दलाल बैठे हुए हैं जो मुसलमानों की शादियां कराते हैं। मेरे भाइयों आज बेगैरती इतनी हो गई है हाँ आज इन मुसलमानों के यहाँ कि अपनी नौजवान बेटियों की तस्वीरें गैर महरिम लोगों के हवाले कर देते हैं और वो जिसको चाहता है जिस अंदाज में लोगों के सामने पेश करता है, उस माँ और बाप को इस बात का जर्रा बराबर एहसास नहीं, इतनी गैरत उनके अंदर नहीं कि हमारी जवान बेटी की वो तस्वीर, हमारी जवान दोशीदा का वो फोटो वो लेकर के जाएगा और अपने मोबाइल में कहां कहां किसको किसके किसके सामने पेश करेगा एक रिश्ते के लिए। आज मेरे भाइयों इसी रिश्ते के मेयार और इसी बुलंदी और इसी आला पैमाने की बिना पर आज समाज के अंदर जो मसाइल हैं, बहुत बड़ी परेशानी खड़ी हो गई है। ये बड़े लोगों ने हाँ मालदार ने असहाबे सरवत लोगों ने, जो अब एक लड़का समाज के अंदर नजर आता है बहुत हाँ हैंडसम है, बड़ा खूबसूरत है, बहुत कमाऊ है, हाँ बहुत ही आला मकाम पर पहुंच गया है, समाज के उस महल्ले के उस कुंबे के और उस शहर और बस्ती के बल्कि पूरे सूबे के लोगों की निगाह उसी एक लड़के पर जाती है।
और सारे लोग उसी की तरफ निशाना साधते हैं, सारे लोग उसी की तरफ रहनुमाई करते हैं। अब जाहिर सी बात है उस लड़के वाले बाप के पास दस लोग पैगामे निकाह लेकर के आए, एक बोल रहा है 10 लाख दूंगा, दूसरा बोल रहा है 20 लाख दूंगा, तीसरा बोल रहा है 25 लाख दूंगा। अब जाहिर सी बात है बाप भूले नहीं समा रहा है, जैसे ईद उल अजहा के मौके पर कसाई बोलता है बकरा बिकाऊ है कसाई चाहिए, ऐसे माँ बाप बोलते हैं ये लड़का जवान है, अब जो अच्छा खरीदार आएगा उसे दे दिया जाए। वही है मर्द बिकते हैं जहेज के लिए, एक लड़का पढ़ा दिया, डॉक्टर बना दिया, इंजीनियर बना दिया, कारोबारी कहां लिहाज से उसको अच्छे पोस्ट पर कर दिया, अब उस लड़के के रिश्ते के लिए जो ज्यादा रकम दे, लड़की चाहे जैसी हो, खानदान चाहे जैसा हो, उसकी रिहाइश बुदोबाश का तर्ज और अंदाज चाहे जैसा हो, उस माँ बाप को कुछ नहीं लेना देना। तो मेरे भाइयों अल्लाह के आज क्या ये सारी सूरत हाल जो हम झेल रहे हैं, हर आदमी शिकायत करता, मैंने इसलिए बात कही, हर आदमी अरे बहुत मसाइल है शादी में, कौन मसले पैदा कर रहा, कौन पैदा कर रहा है ये सारे मसाइल, ये खड़े किसने किए, ये जकड़बंदियां किसने लगाई, ये हमने और आपने, इस्लाम ने डाला है हमारे ऊपर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डाला है हमारे ऊपर, इस्लाम ने कहा कि तुम इस तरह के, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर आज मेरे भाइयों मेयार, आज मेयार दीन नहीं रहा, आज मेयार अखलाक नहीं रहा, आज मेयार पाकीज़गी किरदार नहीं रही, आज हमारा मेयार दुनियादारी है, मादा है, हुस्न जमाल है, नुमाइश और नमूद है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इदा अताकुम मन तरदून दीनहू व खुलुकहू फज़व्वजू फइन लम तफ़अलू तकुन फिल अर्ज़ फितना व फसादुन अरीद, ताकि अगर तुम्हारी बेटी का पैगाम निकाह लेकर के कोई अखलाक मंद बाकिरदार बासीरत नेक नमाजी दीनदार आपकी लड़की का पैगाम निकाह लेकर के आए तो आप शादी कर दीजिए, आप शादी कर दीजिए। ये किसको कहा, मुसलमानों को कहा, अमल इस पे कौन करेगा, मुसलमान करेगा, कोई सेठ नहीं करेगा, कोई गरीब नहीं करेगा, आप वो चाहे अपने आप को अहले हदीस कहता हो, चाहे देवबंदी कहता हो, चाहे बरेलवी कहता हो, मुसलमान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को गहराई और संजीदगी से लेने वाला वो आदमी अमल करेगा। अल्लाह के नबी ने कहा कि अगर दीनदार अखलाक मंद तुम्हारे पास पैगाम निकाह लेकर के आए तो शादी कर दो, अगर तुमने दूसरा मेयार बनाया, दूसरी कसौटी बनाई, तुमने उस दीनदार और अखलाक मंद लड़के के पैगाम निकाह को ठुकरा दिया तो ये जान लो रुए जमीन पर कितना बपा हो जाएगा, रुए जमीन पर फसाद पैदा हो जाएगा, रुए जमीन पर रहने वाले लोग परेशान और हैरान होकर के रह जाएंगे। आज क्या हो रहा है मेरे भाई, आज फसाद नहीं है क्या सामाजिक तौर पे हमारी जिंदगियों में, आज हम परेशान हाल नहीं है क्या, अल्लाह की तरफ से आजमाइश नहीं है, आज एक बेचारा बहुत बड़ा आलिम हो दीनदार हो लेकिन गरीब हो, उसके पास कोई पैगाम निकाह भिजवाए किसी मालदार के यहाँ लड़की अच्छी है, अरे वो तो कुर्ता पैजामा वाला मौलवी है, हमें उसका रिश्ता नहीं चाहिए, है ना। तो आज मेरे भाइयों सूरत हाल क्या है, आज हमारे यहाँ दीन नहीं, आज हमारे यहाँ अखलाक नहीं, आज हमारे यहाँ किरदार नहीं, लड़का शराबी है लेकिन माली एतबार से हमारे मेयार का है, लड़का गलत जगहों पे फहाशी के अड्डों पे जाता है लेकिन हुस्न जमाल और मकाम और मर्तबे के लिहाज से बहुत ऊंचे खानदान का है, जाहिर सी बात है उससे निकाह कर दिया जाएगा। तो आज समाज के अंदर बेटियां परेशान हैं, लोगों की बेटियां और उसके हालात, उसके नताइज क्या आते हैं दुनिया में, कभी आपने देखा है कि उसके नताइज लोगों को क्या भुगतने पड़ते हैं, हमारी ये सरपरस्त जो जिम्मेदार है इन्होंने अपनी निगाहों से देखा होगा। तो कहने का मतलब यह है मेरे भाइयों, ये इस्लाम ने बड़ी ताकीद के साथ, बड़ी शिद्दत के साथ इस बात का हुक्म दिया है, तरगीब दी है कि अगर निकाह का वक्त हो जाए, लड़की हो या लड़का, तो उसका निकाह कर दो, निकाह को आम करो, निकाह को आम करो, यही बुराइयों के खात्मे का सबब है। 20 साल 25 साल की बच्चियां आपके घरों के अंदर ना बैठी रहे, 35 साल के जवान होने के बाद बच्चों की शादियां ना की जाएं, अगर कोई मर्द है उसकी बीवी का इंतकाल हो गया है वो बगैर बीवी के जिंदगी ना गुजारे, अगर समाज के अंदर कोई मुतल्लका और बेवा है तो वो यूं ही अपनी समाज के अंदर जिंदगी ना गुजारे, उस मुतल्लका और बेवा का भी निकाह होना चाहिए। एक मर्द जिसकी बीवी जवानी में मर गई या और बुढ़ापे से पहले मर गई वो भी शादी करे, जवान भी शादी करे, हर आदमी निकाह को आम करो और जौजियत के साथ एक दूसरे के साथ रह करके जिंदगी गुजारे, ये फितरत का तकाजा है। अगर निकाह को मुश्किल बनाओगे तो सेनाकारी आम होगी, बदकारी आम होगी, उस फितरत की तकमील के लिए, उस फितरत के तकाजे को पूरा करने के लिए कोई न
कोई रास्ता मेरे भाइयों अपनाया जाएगा ही जाएगा, इसलिए निकाह को आम करो, मुतल्लका की और हाँ औरतों की शादियां कराओ, बेवाओं की शादियां कराओ। ये सारी चीजें हमारे समाज के अंदर हुई। आज बेचारी बेवाएं हाँ कितनी ऐसी है आप बताइए, चाहती है, ख्वाहिशात है, हाँ उनकी जिनसी तकाजों की तकमील के लिए उनके पास चाहते हैं, लेकिन लोग उनको इस निगाह से नहीं देखते कि हाँ इसे भी समाज के अंदर किसी शौहर के साथ मिले, बुराई करे चलेगा, हाँ लेकिन ब्याह करके जिंदगी गुजारे, मनकूहा बन करके रहे, ये समाज इस चीज को पसंद नहीं करता। ये हमारे यहाँ हिंदुआना तहजीब और कल्चर के असरात है मेरे भाइयों। तो पहली बात, निकाह को आम करो। दूसरी बात, निकाह को सस्ता और आसान करो। जब आप निकाह को आम करने का फलसफा समझेंगे तो उसको हाँ खुद ब खुद आम कर आसान करना ही पड़ेगा, वरना आम करने के लिए मुश्किल बना करके आप देखिए इतना मुश्किल बना दिया है। एक बच्चे की शादी के लिए 3-3 साल लोग तैयारियां करते, एक बच्ची बेचारी पैदा हो जाती है, आज तो जो उसी हाँ नबी ए कायनात की बेसत और रिसालत से पहले बच्चियों के हाल से हाँ बच्चियों के ताल्लुक से लोगों का माहौल नजरिया था, आज हमारे समाज के अंदर एक बच्ची पैदा हो जाए तो माँ और बाप की नींदें कुर्बान हो जाती है। गरीब बाप बेचारा जो बहुत ही दबे कुचले तबके और वर्ग का है, हाँ वो गाड़ी और ठेले चला करके अपनी बेटी की शादी के लिए अपनी बुढ़ापे की जिंदगी मजदूरी में गुजारता, जहां उसे आराम करना चाहिए। क्यों? हाँ ये समाज के जालिम लोग उसकी बेटी की शादी बगैर जहेज के करने वाले नहीं है। हाँ इसलिए वो बुढ़ापे में मजबूर कमजोर नातमा इंसान आकर के बंबई की सड़कों पर हाँ हाथ गाड़ियां चलाता है, महज इसलिए कि उसके पास बच्चियां हैं मेरे भाइयों। तो आज आपने हमने हाँ 20-20 साल माएं अपनी बेटियों की शादी की तैयारियां करती हैं, हाँ एक एक सामान जमा और इकट्ठा करती हैं। आज ये हमारे मुसलमानों का हाल है। हाँ जो दीन की बात करते हैं, किताब और सुन्नत की बात करते हैं, हाँ जब आप निकाह को आम करेंगे तो आसान बनाना पड़ेगा। देखिए कितना आसान था सहाबे किराम की जिंदगियों में। हाँ हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ हाँ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु निकाह कर लेते हैं, शादी कर लेते हैं। कोई वाकया मिलता है ऐसा कि फला सहाबी की शादी के मौके पर हाँ इतने हजार करोड़ दिरहम खर्च किए गए, ऐसा टेंट लगाया गया, ऐसी लाइटिंग की गई, इतने बड़े बड़े लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीक हुए। उस वक्त सहाबा की जिंदगियों में सबसे बड़े उनके वजीर आजम कौन थे, उनके मकाम और मरतबा सबसे आला किसका था? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। आज हमारे यहाँ हाँ मंत्री जी को, नेता जी को, मुख्यमंत्री जी को बुलाने हाँ की होड़ लगी हुई है। हर आदमी अपनी आन बान शान के मुजाहरे के लिए अपनी पूरी ताकत और तवानाई झोंक देता है। हाँ कि हमारे यहाँ फला मिनिस्टर साहब आए थे, हमने लाइटिंग पूरे इलाके में सबसे अच्छी करवाई, हमने नुमाइश और हाँ तजीन और आराइश और डेकोरेशन सबसे उम्दा करवाया। ये मुसलमानों का हाल है। हाँ 1.5 करोड़ लोग शादियों में खर्च कर डालते हैं, हाँ उन्हीं का रिश्तेदार बगैर घर के जिंदगी गुजारता है। ऐसे ऐसे मुसलमान हैं जो तकवा और तहारत की बातें करने वाले अपनी बच्ची की शादियों में 1.5 करोड़ खर्च करते हैं और उन्हीं का भाई भूखों मर रहा है, हाँ उन्हीं की बहन उसके बच्चे तालीम के लिए मुहताज हैं, लेकिन इस मुसलमान को समझ में नहीं आता है। पाजामा हाजी साहब का टखने से ऊपर है, दाढ़ी भी लंबी है, सर पर टोपी भी है, करोड़ रुपए से जायद निकाह में अपनी बच्ची और बच्चों के निकाह में खर्च करते हैं मेरे भाई। ये मुसलमानों का हाल है। हाँ बड़े लोगों को बुलाने और दिखाने की होड़ लगी हुई है मेरे भाइयों। मैंने कहा कि ये तल्ख बातें, ये सच्चाई है जिसपे हमें और आपको बड़ी गहराई से सोचना पड़ेगा। हाँ बहुत संजीदगी के साथ इन मामलात को लेने की जरूरत है कि इस गुनाह में जो बदकारियां आम हो रही हैं, जो गरीबों की बेटियां अपनी जान को कुर्बान कर रही हैं, हाँ जो गरीबों की बेटियां अपनी इफ्फत और आबरू को लुटा रही हैं, जवान होने के बाद उनके माँ और बाप अपने हाथ उनके हाथ पीले करने के काबिल नहीं है, हाँ मेरे भाइयों ये कहीं ना कहीं हमारा भी इसमें रोल है। हमने इस तरह से निकाह को मुश्किल बना दिया है। अब्दुर्रहमान इब्ने औफ का निकाह हुआ, आपको सुना होगा आपने, हाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम नहीं था। आज तो बेचारे बड़े बड़े लोग इस बात में भी परेशान रहते हैं कि कोई बड़ा मौलाना इमाम हरम आ जाते निकाह पढ़ाने के लिए तो उसमें भी हमें सबसे बड़ा रैंक मिल जाता कि फला साहब के यहाँ इमाम हरम आए थे निकाह पढ़ाने। हाँ इसमें भी लोग आजकल नुमाइश में पड़े हुए हैं, बड़ा मौलवी निकाह पढ़ाएगा मेरी बच्ची का, हाँ बड़ा आलिम निकाह पढ़ाएगा, बहुत बड़े पोस्ट वाला, हाँ बहुत बड़ा अल्लामा हमारी बेटी हमारे बेटे का निकाह पढ़ाएगा। हाँ इसमें भी लोग आज बोल, हाँ मेरे भाइयों मुकाबला आ रही कर रही है हमारे मुसलमानों का।
یہ ہمارے مسلمانوں کا حال ہے. ہاں حضرت عبد الرحمن ابن عوف کا نکاح ہو گیا, اللہ کے نبی مدینہ منورہ میں تھے, عبد الرحمن ابن عوف مدینہ منورہ میں تھے. اس وقت مدینہ منورہ نبی کائنات کے زمانے میں جو لوگ حج کرنے گئے ہیں مسجد نبوی, ہاں یہی پورا مدینہ منورہ تھا. آج جو مسجد نبوی ہے پورا مدینہ کا شہر وہی اتنا تھا, اس سے تھوڑا بہت زائد. ہاں آج جو مسجد نبوی پورا, آپ بتائیے کتنی دوری پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رہتے ہیں, یہ بہت لمبا فاصلہ نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے خاص صحابی تھے, عشرہ مبشرہ میں سے تھے, ان صحابہ میں سے تھے جن کو زمان رسالت مآب نے جنت کی بشارت اور کچھ خبری سنائی تھی. ہاں حضرت عمر ابن خطاب نے ان کو اپنی مجلس شورا کے اندر رکھا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے قریبی صحابی تھے. نکاح ہو گیا, صبح ملاقات ہوئی, ہاں دیکھا کپڑوں میں کچھ زردی لگی ہوئی ہے, بیوی کے کپڑوں کے زعفران. ہاں انہوں نے نہیں جیسا کہ ہمارے لوگ مہدی ہاں کے لیے جواز کا استعمال کرتے, نہیں بیوی کے جو کپڑے تھے اس پہ زعفران وغیرہ کا جو استعمال ہوا تھا اس سے کچھ چیزیں ان کے کپڑوں میں لگ گئی. ہاں وہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زردی کے نشانات کو دیکھے تو کہا عبد الرحمن محرم کیا ہے یہ بھائی کیا ہے؟ کہا اللہ کے نبی ہم نے انصار کی ایک عورت سے شادی کر لی. آج تو بولیں گے آپ نے ہم کو شادی کارڈ ہی نہیں کیا, پہلی فرصت میں ہم نے شادی کر لی, آپ نے بلایا نہیں ہم کو. جواب ہمارا ریئیکشن پہلے یہی ہوگا, ارے آپ نے بلایا نہیں ہم, اللہ کے نبی سے بڑا ان کی نگاہ میں کوئی تھا؟ اللہ کے نبی کو بھی نہیں بلایا, نکاح بھی ہو گیا وہ بھی نہیں, اللہ کے نبی چلیے آپ پڑھائیے. ارے بھائی بڑی تکلیف دہ بات ہے, دو تین مولوی بیٹھے ہوں تو جو بڑا مولوی رہے گا صاحب کی تو چاہت یہ ہوگی وہی بڑا مولوی نکاح پڑھائے. بڑا مولوی آج کل کیا ہے, پیسے میں جو بڑا ہو وہی بڑا مولوی ہے نا, عہدے میں جو بڑا ہو وہی بڑا مولوی. آج ہمارا معیار یہی ہے, غلط تو نہیں کہہ رہا ہوں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ ہی نہیں عبد الرحمن کا نکاح ہو گیا, دعوت بھی نہیں دیا ہوں, کارڈ بھی نہیں بھیجا ہوں, ولیمے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا دیا نہ نکاح پڑھایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور مدینہ بہت دوری میں نہیں تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دینا عبد الرحمن کے لیے کوئی مشکل کام تھا. اللہ کے نبی نے کہا نہیں بھی کہ عبد الرحمن تم نے مجھ کو بلایا نہیں, کہا جاؤ اولی مولوی صاحب, جاؤ ایک بکری ہی لے لو کم سے کم ولیمہ کر ڈالو, اس لائق تھے. ورنہ ضروری نہیں ہے کہ ولیمے میں گوشت ہو, لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں ایسا بھی ضروری ہے کہ گوشت جہاں ہو وہیں ولیمہ ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ سے نکاح کیا, راستے میں صحابہ کے پاس جو کھانے کی چیزیں تھیں وہی اکٹھا کر کے کہا یہی میرا ولیمہ. تو میرے بھائیوں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ صحابہ کے نکاح کے ایسے کچھ واقعات ملتے ہیں جہاں پوری مدعات بیان کی گئی ہو کہ ان لوگوں کو دعوت دی گئی, اس طرح سے ڈیکوریشن کیا گیا, اس طرح سے ان کو بلایا گیا, کہیں کوئی واقعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے صحابہ کی زندگیوں میں ملتا ہے. تو عبد الرحمن کا نکاح ہو گیا کسی کو پتہ نہیں چلا. حضرت ابو الدرداء بڑے غریب صحابی تھے, سلمان فارسی بھی غریب صحابہ میں سے. سلمان فارسی نے کہا کہ ایک عورت سے میں نکاح کرنا چاہتا ہوں, ابو الدرداء کو کہا جاؤ آپ میرا پیغام نکاح لے کے. کتنی آسانی سے لوگ شادی کرتے, آپ کو معلوم ہے ایک عورت آئی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اس نے کہا اللہ کے نبی میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی نے کہا نہیں. ہاں ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا اس نے کہا اللہ کے نبی مجھ سے شادی ہو جائے تو اچھی بات ہے. کہا تمہارے پاس کیا؟ کہا یہ دو ازار ہے کپڑا ہے. ہاں کہا کچھ مہر دینے کے لیے ہے؟ کہا نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس یہی ہے کپڑا دے دیتا ہوں. کہا نہیں ایسا مت کر. کم سے کم لوہے یا سونے کی کوئی انگوٹھی ڈھونڈ لگا, وہ بھی نہیں ملتی اللہ کے نبی میرے پاس میں. وہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیغام لے کر کے آئی, کہا ٹھیک ہے قرآن جو تجھے یاد ہے وہی پڑھا دے نکاح ہوگا. آج تو 200-300 لوگوں کو فوٹو دکھاتے ہیں لوگ, ہے نا دلال جو مارکیٹ کے اندر شادیاں کرانے والے ہیں, اس کے بعد جا کر کے کہیں سیٹ ہو پاتا. معیار ہمارا دین نہیں رہ گیا, ہمارا پیمانہ دین نہیں, ہمارا پیمانہ اخلاق اور کردار نہیں. ہم نے اپنے مہمانے الگ بنا لیے ہیں میرے بھائی, اس لیے مسائل پیدا ہو. یہ ہماری اپنی خود ساختہ فرض, ہاں یہ رسمیں اور رواج ہم نے خود پال لیے ہیں. سلمان فارسی نے ابو الدرداء سے کہا جائیے آپ بھلا عورت کو میرا پیغام نکاح دے دیجیے. باپ سے کہا, باپ کو بتایا کہ سلمان فارسی نے پیغام نکاح بھیجا. کہا ان سے تو نہیں شادی کروں گا, تم سے کرنا ہے کروا. وہی نکاح کیے لے کر کے چلے آئے, آئے نہیں مشورہ کرنے اور کچھ لوگوں کو باراتی لے جانے کے لیے اور پھر گھر اور کی پالش اور ڈیکوریشن کرانے. وہیں نکاح کیا لے کر کے چلے, لے گئے تھے پیغام نکاح سلمان فارسی کا,
शादी कर ली अपनी, आए तो थोड़ा सा झुकाए हुए थे सलमान, मुझे शर्मिंदगी तो आई ही, तुम्हारी शादी नहीं हो सकी जिससे तुमने इजहार किया था ख्वाहिश का, मेरी शादी हो गई। कितना आसान। सईद बिन मुसय्यिब बहुत जलील कद्र सहाबी, इनकी बीवी हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बेटी थी, हजरत फातिमा नाम था। सईद इब्ने मुसय्यिब बहुत जलील कद्र सहाबी है, मुफस्सरीन में से बड़ा आला मकाम, मुहद्दिसीन में से बड़ा आला मकाम है इनका। इनके पास बहुत सारे लोग पढ़ते थे, शागिर्द थे इनके मदीना मुनव्वरा के अंदर। उस वक्त अब्दुल मलिक बिन मरवान बादशाह था, वजीर आजम था, उसने अपने लड़के वलीद के लिए उनकी बेटी से निकाह करने का पैगाम भिजवाया। सईद इब्ने मुसय्यिब रहमतुल्लाह अलैह जलील कद्र ताबई हैं और उन्होंने अपनी बेटी की बड़ी उम्दा तरबियत और परवरिश की थी मेरे भाई। पैगाम निकाह भिजवाया वलीद बिन अब्दुल मलिक बिन मरवान ने अपने बेटे बड़े वलीद से निकाह करने के लिए। बहुत बड़ा आदमी रहा होगा, बहुत दूर में उसकी सल्तनत और हुकूमत फैली हुई है, वजीर आजम उस वक्त का बादशाह। सईद इब्ने मुसय्यिब एक जलील कद्र आलिम, उन्होंने इनकार कर दिया, कहा मैं आपकी बेटी से शादी नहीं करूँगा, आपके बेटे से अपनी बेटी की शादी नहीं करूंगा। उनके पास एक कथीर बिन अभी वदा नाम का एक शागिर्द पढ़ता था, उनका शागिर्द था, तालिबे इल्म था, उनकी मजलिस में शरीक हुआ करता था, बहुत गरीब आदमी। हजरत सईद इब्ने मुसय्यिब के पास मजलिस में हल्के में आता, कई दिन तक वो नहीं आ सका। सईद इब्ने मुसय्यिब रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा वो कहाँ है, कुछ दिनों के बाद वो शागिर्द उनका आया तो उसने कहा मेरी बीवी का इंतकाल हो। ठीक है, सईद इब्ने मुसय्यिब ने कहा तुमने बताया क्यों नहीं, हम लोग भी चलते तुम्हारी बीवी के जनाजे की नमाज में शिरकत करते, दुआएं मगफरत करते। कहा अल्लाह अकबर, आप लोग हम जैसे गरीब लोगों के जनाजे में जाएंगे, भाई जी क्या बात है। कहा ठीक है, तुम्हारी बीवी का इंतकाल हो गया। उन्होंने कहा कि मैं तुमसे अपनी बेटी का निकाह करना चाहूँ। गरीब आदमी कथील बिन अभी वदा, पैगाम भेजा गया जिस बच्ची के लिए, उस वक्त के बादशाह है वक्त अब्दुल मलिक बिन मरवान के बेटे के निकाह के लिए, उन्होंने उससे शादी करने से इनकार कर दिया। सईद इब्ने मुसय्यिब ने अपने शागिर्द से कहा मैं तुमसे अपनी उस बेटी का निकाह कर रहा हूँ जिसके लिए वली हाँ अब्दुल मलिक बिन मरवान ने अपने बेटे के लिए पैगाम निकाह भेजा था। कहा के हाँ, सईद इब्ने मुसय्यिब से कहा उस्ताद मेरे पास आपको मालूम है कितना है, ला अमलिकु लिनफ्सी इल्ला दिरहमैन व सलासा, मेरे पास सिर्फ 2 दिरहम या 3 दिरहम है, उसके अलावा ना मेरे पास कोई बंगला है, ना प्लेट है, ना गाड़ी है, ना करोड़पति हूँ मैं, ना लखपति हूँ, 3 अल्लाह। सईद इब्ने मुसय्यिब ने उस लड़के से अपने शागिर्द से अपनी बच्ची का निकाह कर दिया। शाम को वो अपने घर चला गया, सोचता रहा कितने जलील कद्र आलिम, हाँ हजरत अबू हुरैरा के दामाद थे और इतने बड़े पाए के आलिम दीन, इन्होंने अपनी बच्ची का निकाह मुझसे कर दिया, मेरा घर ऐसा, मेरे रहने सहने के पास खाने की कुछ चीजें नहीं। कहा कि मैं इफ्तार के वक्त रोजे से था, इफ्तारी करने के लिए घर पर बैठा हुआ था। सईद इब्ने मुसय्यिब पहुंचे, दरवाजा खटखटाया तो देखा कि सईद इब्ने मुसय्यिब अपनी बच्ची को लेकर के घर पे आ गए और कहा कि ये लो तुम्हारी शादी हो गई, अब तुम्हारी बीवी बन गई, तुम्हारे साथ इसको रहना चाहिए। वो तो कहने लगे, मैं बहुत इख्तसार के साथ ये वाकया जिक्र कर रहा हूँ मेरे भाइयों, हाँ कहने लगे कि फिर मैं कुछ दिनों के बाद कहा कि मैं मजलिस में उस हल्के दर्स में शरीक होना चाहता हूँ। सईद इब्ने मुसय्यिब ने कहा तुम यहीं रहो, जो मेरे बाप के पास तुम सीखोगे पढ़ोगे मैं तुम्हें यहीं सिखाती हूँ। ऐसा बनाया, ऐसा सिखाया था, ऐसा पढ़ाया था, ऐसी तरबियत की थी, इतनी गहरा कद्र बच्ची जिसका निकाह अपने गरीब और मुफलिस और मुहताज और नादार शागिर्द से कर दिया। मेरे भाइयों ये हमारे उलमा का मियार था, ना उसमें कोई जहेज, ना उसमें कोई मंगनी, ना उसमें कोई बारात, ना उसमें कोई नमूद, ना नुमाइश, ना दिखावा, इस तरह से शादियां होती थी हमारे यहाँ। अगर ऐसा निकाह कर दिया जाए, इतना आसान बना दिया जाए, आदमी मजलिस के अंदर बैठे, क्या है निकाह में, लड़की वालों के ऊपर इस्लाम ने कोई खर्च रखा है, किसी आलिम से जाकर के आप फतवा पूछ लीजिए। आज तो मेरे भाइयों मुसीबत यह है कि ज़कात भी बच्चियों के निकाह के लिए दी जाने लगी, कहीं शरीयत ने मुतय्यन किया है कि बच्चियों की शादी के लिए ज़कात की रकम दो? मैं पूछता हूं लोगों से, कहीं है हिस्सा? इस्लाम ने जब बच्ची की शादी में 1 रुपया खर्च ही नहीं रखा तो कहां से उसके लिए ज़कात की रकम दी? 1 रुपया खर्च नहीं है लड़की वालों को,
जो भी खर्च है वो लड़के वालों के, जो गवाह हो, वली की इजाज़त हो, लड़की की रजामंदी हो, हाँ मौलवी साहब हो या माँ बाप हो या कोई भी हो, बैठ करके ईजाब कबूल करवा ले। खुतबा निकाह भी पढ़ना ज़रूरी नहीं है, सुन्नत है। ईजाब कबूल यही निकाह है। हाँ, महर की अदायगी, महर की तायीन हो जाए, ईजाब कबूल हो जाए, लड़की की रजामंदी हो, वली की इजाज़त हो, निकाह हो। अब लड़के को महर देना है, लड़के को वलीमा करना है, लड़के को जो कुछ भी है मेरे भाइयों देना है, खर्च करना है। लड़की के ऊपर कोई चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने डाला है, कोई है इस्लाम की तरफ से खर्च, तो मेरे भाइयों ये हमने और आपने पाल रखा। आज जैसे लोगों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से ये सारी आसानियां थी, सहाबे किराम की जिंदगियों में कोई मुसीबत नहीं आई, कहीं ऐसा नहीं हुआ कि चंद बच्चियों ने किसी शहर के अंदर एक ही खानदान के, हाँ उन्होंने अपने आप को जला लिया, खुदकुशी कर ली, आग में जला लिया। हाँ कितनी ऐसी लड़कियां और दोषीदाएं हैं मेरे भाइयों जो शादी ना होने की वजह से उन्होंने अपने मजहब को तब्दील कर डाला, गैर मुस्लिमों के साथ वो निकाह करने पर मजबूर हो गई हैं। हाँ एक वाकया, एक साहब ने लिखा कि सऊदी अरब के अंदर एक खातून गई खद्दामा बनकर के घरों के अंदर जो काम करती है, का उसके पासपोर्ट पे जो वीजा लगा हुआ था वो हिंदू नाम था, काम कर रही थी जिसके यहाँ, और कफील ने कहा कि मैं नाम इसका हिंदू, मैं इसको नमाज पढ़ते हुए देखता हूं, नाम इसके पासपोर्ट में हिंदू लिखा हुआ है, ये नमाज पढ़ती है पंज वक्ता। का वो अरबी में बात नहीं कर सकती थी, वहाँ के जो जालियात के इस तरह से दावती इदारे होते हैं, वहाँ आलिम के पास लेकर के आया, कहा इससे पता करो, कहा मालूम है आपको उस औरत ने, बूढ़ी औरत जो घर के अंदर खद्दामा नौकरानी थी, काम करती थी, कहा आपको मालूम है मैं बिहार की रहने वाली हूँ, हाँ मेरे पास 3 बच्चियाँ हैं, हाँ मेरी बच्चियाँ बचपन में मेरे शौहर का इंतकाल हो गया, मेरी हाँ जवानी में शुरुआत में 3 बच्चियों के बाद, हाँ और ये 3 बच्चियाँ मेरी, मैंने किसी तरीके से इनको पाला पोसा बड़ा किया, अब शादी करने की बात आई, हाँ तो अब मेरी मदद लोग करने के लिए तैयार नहीं है, मेरे पास इतने वसाइल नहीं है, मैं इन लड़कियों का मुंह देखती हूँ तो मैं बेचैन हो जाती हूँ, रातों की नींद उड़ जाती है, हाँ बड़ी हाँ अपने अंदर बेसब्री और इस्तराब की कैफियत पाती हूँ, मैं क्या करूँ। कहा किसी ने बताया कि आप नेपाल के अंदर जाइए, वहाँ आपके लिए कुछ रास्ते बन जाएंगे सऊदी अरब। उसने कहा कि मैं सऊदी जाना चाहती हूँ, हाँ और सऊदी कमा करके बताया किसी ने कि वहाँ से आप खद्दामा बन करके जाएँ, कमा करके चली आए, हाँ फिर अपनी बच्चियों की शादी कर दें। कहा मैंने, मुझे क्यों नहीं मिला, एक गैर मुस्लिम मिला, कहा कि तुम गैर मुस्लिम बन जाओ मुझसे, हाँ शादी कर लो, मेरे जौजियत में आ जाओ, मैं तुम्हें तुम्हारा पासपोर्ट बनवा करके सऊदी अरब भेज दे। कहा मैंने अपनी उन बच्चियों की शादी के लिए उस गैर मुस्लिम मर्द से निकाह शादी किया और उसी के यहाँ उस गैर मुस्लिम नाम से मैंने मेरा उसने पासपोर्ट बनवाया और उस पासपोर्ट से मैं सऊदी अरब के अंदर आई, मकसद मेरा यह है कि मैं अपनी बच्चियों की शादी करूँ। मेरे भाइयों ये बोझ किसने डाला है, ये सारे मसाइल कौन खड़ा कर रहा है। इसीलिए मेरे बुजुर्गों मैं कहता हूँ हाँ कि ये बहुत बड़ा जुर्म है, या कि आज लोगों ने जो अपने समाज के अंदर कितने सारे निकाह के हवाले से रसूम पाल रखे हैं, लड़की वालों के ऊपर कोई खर्च नहीं, हाँ इतना इसराफ और तबजीर और बारात और नुमाइश और नमूद और दिखावा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज जैसे लोगों ने हाँ आज सहाबे किराम के यहाँ मरना भी आसान था और जीना भी आसान था और निकाह करना भी आसान था, आज हमारे यहाँ मरना भी मुश्किल हो गया है, हाँ मरने के बाद भी रसूम और रवाज लोगों ने डाल, जैसे लोगों ने हाँ तीजा फातिहा चालीसावा डाल रखा मरने के बाद, कुरान खानी कर रखा, गरीब बेचारा कहाँ से कराए, बड़ा सेठ तो बड़े धड़ल्ले से कराता है, ये किसने डाला है अपने लिए, आप तो कहते हो ना विदात है, ये किसने डाला है, अपने तो लोगों ने डाला है, मरने के बाद चालीसवां तीजा ये क्या है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि नबी को भेजा गया इसलिए है कि उन लोगों हाँ के गलों में जो तौक हैं, हाँ जो उन्होंने अपने लिए हाँ तौक अपने गले में डाल रखा है, बेड़ियां डाल रखी हैं, इस नबी के भेजने का मकसद यही है कि उनके गलों से निकाल दें। आज नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और उन्होंने अपने समाज के अंदर जो जकड़बंदियाँ रखी थी उसको नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाला, लेकिन हमारी हालत यह है कि हमने खुद अपने गर्दनों में कुछ बहुत सारी
ساری چیزیں ڈال رکھی ہیں، یہ بارات کی رسم، یہ جہیز کی رسم، یہ منگنی کی رسم، اور شادی کے حوالے سے کتنی بے حیائیاں ہیں میرے بھائیوں، کوئی اس کا اندازہ نہیں کر سکتا۔ ہمارے یہاں تو شادی کے موقع پر گناہ بھی جائز ہو جاتا ہے، ساری چیزیں جائز ہو جاتی ہیں۔ یہ مسلمانوں کا وتیرہ اور شعار بن چکا ہے میرے بزرگوں، یہ کون اس کا احساس کرے گا؟ ہاں کہ آج جہیز کے لیے آج لڑکوں کو بیچا جا رہا ہے۔ ہاں میں نے بتایا نا کہ آج خریداری ہوتی ہے، جتنا لڑکا قابل ہو، جتنا اچھے مقام اور مرتبے پر ہو، اتنے ہی اس کی خریداری ہوتی ہے، اتنے لوگ خریدنے والے ہوتے ہیں، اور جو زیادہ دام دے دے بولی لگتی ہے، ہاں پھر اس کے بعد اس کا نکاح اس بچی سے کر دیا جائے گا۔ میرے بھائیوں، یہ مرد، میرے نوجوانوں، یہ مرد کی قوامیت کے خلاف ہے، ایک مرد کی مردانگی کے خلاف ہے۔ ہاں کہ ایک مرد، ہاں جس کو اللہ رب العالمین نے ایک عورت کے اوپر نگرا بنایا تھا، قوام بنایا تھا، آج کیوں دبے اور سہمے رہتے ہیں؟ ہاں وہ دیکھتا ہے، ہاں کہ اپنی عورت اپنی بیوی کی لائی ہوئی گاڑی سے سفر کرے، اپنی بیوی کے لائے ہوئے بستر پر سوئے، اپنی بیوی کے لائے ہوئے برتن میں کھانا کھائے، ہاں اپنی بیوی کے لائے ہوئے ساز و سامان میں اپنی ساری چیزیں رکھے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ مرد کی مردانگی ہے یا مرد کی قوامیت ہے یا مرد کی نامردی ہے میرے بھائی؟ ہاں ایک مرد اپنی عورت، جبکہ آج یہ مہر کیوں دیا جاتا ہے میرے بھائی؟ ہاں یہ اس لیے، ہاں کہ اس کے ذریعے سے یہ احساس دلایا جائے، ہاں کہ یہ مرد قوام ہے، اس کو مال دیتا ہے۔ یہ جو علماء کرام کہا کرتے ہیں، ہاں کہ اس مہر کے عوض میں، یہ عوض نہیں ہے، خریداری نہیں ہے عورت کی، ہاں کہ اس مہر کے عورت ذریعے سے آپ اس عورت کو خرید رہے ہیں، ہاں یہ اس لیے کہ یہ مرد آپ کی مالیات کا نگراں اور ذمہ دار ہے، اسی وقت سے اس کے اوپر اس کا ٹھوک ہونا چاہیے، ہاں دبدبا ہونا چاہیے۔ لیکن آج مرد جب بیوی کے بستر پر سوئے گا، بیوی کی لائی ہوئی گاڑی سے سفر کرے گا، بیوی کے لائے ہوئے برتن میں کھائے گا، بیوی کے دیے ہوئے کپڑے کو پہنے گا، تو کیا قوام رہے گا؟ ہاں ظاہر سی بات ہے بیویاں مسلط رہتی ہیں، اور اسی طریقے سے میرے بھائی یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ ہاں یہ جو آج غریبوں کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، مجھے اس بات کا ڈر ہے اللہ کی ذات سے کہ کہیں میدان محشر میں یہ جکڑ بندیاں جو سماج کے اندر لوگوں نے جہیز کے نام پر ڈال رکھی ہیں، ہاں وہ لڑکیاں قیامت کے دن ایسے لوگوں کے ہاں دامن کو پکڑ کر کے کھڑی نہ ہو جائیں، گریبان کو پکڑ کر کے کھڑی نہ ہو جائیں کہ انہی لوگوں نے سماج کے اندر وہ جکڑ بندیاں ڈالی تھیں، وہ مصائب اور مشکلات پیدا کیے تھے، نکاح کو مشکل بنا کر کے رکھ دیا تھا، جس کی وجہ سے میرا نکاح نہیں ہوا اور ہم اپنی عزت و آبرو کو نیلام کرنے کے لیے مجبور ہو گئے، ہم نے اپنے مذہب اور دھرم کو تبدیل کر دیا۔ آج میرے بھائیوں سروے کیجئے، آج کتنی عورتیں، مسلمانوں کی نوجوان لڑکیاں گھروں کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں، ہاں وہ اپنی عزت و آبرو کا سودا کر رہی ہیں، پانچ پانچ روپے میں اپنی زندگی گزارنے کے لیے اپنی شرمگاہ کا سودا کرتی ہیں میرے بھائی۔ ہاں حیدرآباد جیسے شہر کے اندر آپ چلے جائیے، آپ اپنی بمبئی کے اندر دیکھ لیجئے، آپ کتنی بالغ لڑکیاں ہاں اپنی زندگی گزر بسر کرنے کے لیے، ان کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، ان کے ماں اور باپ کے پاس اتنی پراپرٹی نہیں ہے، اتنی قوت نہیں ہے کہ وہ اس کسی لڑکے کو خرید کر کے اپنی بچی کو ہاں کسی لڑکے کو بیچے اور اس کی جوزیت میں دے۔ میرے بھائیوں یہ بیچنے اور خریدنے کا جو مسلمانوں میں ہمارے اور آپ کے یہاں معیار دین ہونا چاہیے، معیار اخلاق ہونا چاہیے، معیار کردار ہونا چاہیے، معیار سوچ اور فکر کی بلندی اور پاکیزگی ہونی چاہیے، ہاں دین کی بنیاد پر ہم اپنی لڑکیوں اور لڑکوں کا نکاح کریں، اچھا رشتہ مل جائے، ہاں اس میں نہ بارات، نہ جہیز، نہ یہ ساری رسمیں جو ہم نے اپنے آپ کے اندر ڈال رکھے ہیں بلا شبہ، یہ ہم نے خود اپنی جکڑ بندیاں اپنے دلوں ہاں اپنے گلوں میں ڈالا ہوا ہے، ہمیں سماج سے اس کو نکالنے کی ضرورت ہے اور اصلاح کرنے کی ضرورت ہے۔ آج بہت سارے میرے بھائیوں ہاں یہ بات لوگ کہا کرتے ہیں کہ یہ ایک مہذب بھک مگائی ہے، ہاں اور کہا کہ یہ حلال نہیں ہے۔ اور ایک اور چیز میں ذکر کر دوں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں اگر کوئی اپنے داماد کے غریب آدمی ہے، دیندار ہے، نیک ہے، کوئی بہت بڑے رئیس ہاں سیٹ ہے، صاحب ثروت ہے، اپنے داماد کوئی اچھا ہاں منتخب کیا، ہاں کوئی نیک دیندار آدمی منتخب کیا، اب وہ اس لائق نہیں ہے ہاں کہ وہ گھر بسا سکے، تو آپ مدد کیجیے، آپ کے پاس ہے آپ دیجئے، لیکن ہاں اس طرح سے کہ بڑا رشتہ ڈھونڈنے کے لیے ہم پیسے دیں گے، بڑا آدمی کو زیادہ پیسے ملتے ہیں، الٹا ہے، جتنا ہی امیر ہوگا اتنا ہی اس کو جہیز ملتا۔ ہاں تو میرے بھائیوں یہ حلال نہیں ہے، ہاں یہ زبردستی کسی سے آپ کسی کا مال کھائیں، مجبور کر کے بیٹی کی شادی پر، لا یحل مال امرئ مسلم الا ان طیب نفسہ، ہاں آدمی کا دل اگر کوئی اپنا مال دینے کو نہیں چاہتا ہے اور آپ زبردستی کسی سے لیتے ہیں تو یہ حلال مال نہیں ہے، ہاں اور اسی میں سے جہیز بھی ہے، آدمی زبردستی تو ہی لیتا ہے لڑکی والوں سے، ہاں زبردستی ہی لیتا ہے، مجبوری کا فائدہ اٹھاتا ہے۔ تو باطل طریقے سے ہمیں اور آپ کو دوسروں کا مال نہیں کھانا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جہیز فاطمی کا جو تذکرہ کیا جاتا ہے، ابھی انہوں نے ذکر کیا کہ زینب، کلثوم، رقیہ کو کیا جہیز دیا اللہ نے،
حضرت علی دراصل جہیز نہیں دیا تھا اللہ کے نبی، وہ آپ کی پرورش میں تھے، آپ ان کے نگراں تھے، آپ ان کو پالتے پوچھتے تھے، ہاں آپ کے پاس رہنے والے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نکاح کرنا ہوا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حضرت علی سے مہر کے لیے کچھ ہے؟ کہا کچھ نہیں اللہ کے نبی، کہا کسی موقع سے تم کو ایک زرہ ملی تھی، ہاں کسی جنگ میں ایک زرہ ملی تھی تم کو، وہ کہاں ہے؟ تو کہا اللہ کے نبی وہ رکھی ہوئی ہے میرے پاس۔ تو حضرت عثمان غنی اور دوسرے صحابہ کو بلایا اور کہا کہ کون اس کو خریدے گا؟ تو بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ حضرت عثمان غنی نے 30 اور بعض روایتوں میں آیا 300 درہم میں حضرت عثمان غنی نے خرید لیا۔ اسی میں سے اللہ کے نبی نے حضرت علی کی مہر بھی ادا کر دی اور کچھ گھر کا ساز و سامان، جو گدا، تکیا، چکی اور دوسرا برتن وغیرہ خرید کر کے اسی حضرت علی کی زرہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے لیے گھر جو آباد کیا بھیج دیا، اور کچھ عورتوں کے ساتھ فاطمہ کو روانہ کر دیا ان کے گھر پہ، اور کچھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاس سے نہیں دیا۔ نا انصافی ہوگی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ کے اندر شادیاں کی، آپ کے پاس گھر تھا، آپ کے پاس کو بہت ساری چیزیں تھیں، ہجرت سے پہلے جب آپ نے اپنی بچیوں کی شادی کی تو اللہ کے نبی دے سکتے تھے اگر جہیز دینا ہوتا، لیکن کسی بیٹی کو اللہ کے نبی نے نہیں دیا۔ حضرت علی اس لائق تھے کہ ان کی اس طرح سے مدد کی جائے، اللہ کے نبی نے مدد کی اور وہ انہی کے مال سے، انہی کے ساتھ و سامان سے بعد میں حضرت علی نے اس زرہ کو واپس کر دیا۔ وہ حضرت عثمان غنی نے کہا کہ میں نے اس وقت یہ لے لیا تھا کہ ابھی میں آپ کو 300 درہم ایسے دوں تو لوگ کہاں دوسری نگاہ سے دیکھیں گے، آپ کی تذلیل ہو جائے گی، تو میں نے سوچا کہ میں زرہ لے لیتا ہوں، 300 دے دیتا ہوں، ہاں پھر آپ کو زرہ واپس کر دوں گا، آپ کی مدد بھی ہو جائے گی۔ اس وقت اگر نہیں لیتے تو لوگ کہتے ہیں یہ حضرت عثمان ان کی مدد کر رہے ہیں، آپ تھوڑا سا ہلکا ہو جاتے۔ تو میں نے مصلحتاً اس وقت زرہ لے لی، لیکن یہ لیجیے آپ اپنی زرہ بھی لے لیجیے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہیز نہیں دیا، اور جہیز کا اسلام کے اندر کوئی تصور نہیں ہے، اس لیے نہ مانگنا جائز ہے نہ مانگنا حلال ہے، یہ حرام طریقہ ہے۔ اور ہمیں اور آپ کو چاہیے، آج لوگ اپنی بہوؤں سے پریشان ہیں، لوگ اپنی بیٹیوں کے رشتے سے، یہی سب چیز ہے کہ ہم نے آج دین کو نظر انداز کر دیا ہے۔ جہیز دے کر کے شادیاں کرنا معیار بن گیا ہے، نہ اس میں لڑکی کے کردار اور کیریکٹر کو آدمی دیکھتا ہے، ہاں نہ اسی طریقے سے لڑکی والے لڑکے کے کیریکٹر اور کردار کو دیکھتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں میرے بھائیوں بہت اہم ہیں، اور ہمارے لیے آپ کے لیے ضروری ہے کہ آدمی کے بساط میں، آدمی کی قدرت اور طاقت میں جتنا ہے استطاعت بھر سماج کی ان برائیوں کو ختم کرنے کی کوشش کرے۔ ہاں ہر آدمی اپنے اپنے طور پہ اس چیز کو انجام دینے کی کوشش کرے۔ یہ ایک آدمی بہت بڑی جکڑ بندیاں ہم نے اور رسوم و رواج اور خواہیات اور خرافات اپنے اوپر اپنے سماج میں ڈال لیے ہیں، یہ ہمارے لیے بہت بڑی لعنت بن چکی ہے میرے بھائیوں۔ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم ان سب چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں، سماج کو بچائیں۔ جہیز کے جو خطرات ہیں، نقصانات ہیں، اور جو یہ لعنت ہمارے سماج کی بچیوں کو نکاح سے محروم کر کے رکھی ہے، یہ بہت بڑی وبا اور عذاب کی شکل میں ہے۔ اس لیے مالداروں کو چاہیے کہ اس کو ختم کر کے دینداری کو، ہمارے نوجوان جہیز کس بات کو بنائے؟ دینداری کو۔ بیوی، ہاں آج اگر میں بتا، 20-20 سال لوگ اپنی بیٹیوں کے جہیز کی تیاریاں کرتے ہیں، جمع کرتے ہیں بینک میں رقم، جانتے ہیں کہ میں پیسہ دے دوں گا، میری بیٹی کی شادی ہو جائے گی چاہے وہ فائزہ ہو، ہاں اس لیے وہ رقم جمع کرتے ہیں۔ اگر ہمارے نوجوان، ہمارے لڑکے والے سرپرست یہ معیار بنائے کہ مجھے نیک بیوی چاہیے، تو لوگ اپنی بچیوں کو نیک بنانے کی کوشش کریں گے۔ یہی جہیز ہے، آدمی نکاح کرتے ہوئے نیکی کا مطالبہ کرے گا۔ تو جب نیکی کو جہیز آپ بنا دیجئے، یہی سماج کے اصلاح کی سب سے بڑی جڑ ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر نوجوان کو، اور یہی زندگی کی کامیابی کی کلید اور اساس ہے۔ ہاں اللہ کے نبی نے کہا الدنیا کلھا متاع و خیر متاع الدنیا المرأۃ الصالحہ، سب سے بڑا جہیز اور سب سے بڑی پونجی انسان کے لیے ایک نیک بیوی آ جائے، ماں اور باپ کے لیے سکون، آپ کی ازدواجی زندگی کے لیے سکون۔ ہاں ماں باپ جو بوڑھے، ہاں بہو آتی ہے تو کہیں وہ ادھر بھاگ رہے کہیں ادھر، کیوں؟ آپ نے جہیز لے کے شادی کی ہے، جب نیکی نہیں دیکھا تو بہو کیا کرے گی؟ ہاں آپ سے پانی نہیں بھرائے گی تو آپ کیا کرے گی؟ کپڑے نہیں دھلائے گی تو کیا کرے گی؟ سر ہاں، تو آپ نے جب نیکی کو دیکھا نہیں، تقویٰ دیکھا نہیں، دینداری دیکھا نہیں، داماد آپ نے ہاں دیکھا نہیں کہ میرا نیک ہے، تو ظاہر سی بات ہے وہ بیوی کا حق ادا کرنے کے بجائے کہیں اور جائے گا۔ دینداری، ہم لوگ مسلمان ہیں اسلام کے نظریے، اس خلو فصل میں کاف نماز میں تو اہل حدیث کف ادین سنت ہے، ہاں یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ ارے بیاہ میں کیوں نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا؟ اس میں کہاں چلے جاتے ہیں؟ وہاں نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول یہ ہے،
वहाँ भी अहले हदीस बनिए, वहाँ भी कट्टर पक्के अच्छे मुसलमान बनिए, हाँ, और मुसलमान इस्लाम के अंदर पूरे के पूरे दाखिल होइए, शादियाँ भी अपनी इस्लाम के मुताबिक करने की कोशिश कीजिए। हमको आप सबको इस बात की ज़रूरत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको दीन से मोहब्बत की तौफीक अता फरमाए, दीन के मुताबिक चलने की तौफीक अता फरमाए, इस्लाम के जुमला उसूल और मबादियात पर और जुमला कवानीन पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह आलमीन हमारे समाज से इन रसूम और रवायत का खात्मा फरमाए और इन तमाम खुराफात वाहियात का खात्मा करके इस्लामी समाज के अंदर निकाह को आसान बनाने में हम सबको आपको अपना रोल अदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी आपकी सबकी बैठक को मजलिस को कबूल फरमाए, हमारे गुनाहों की बख्शिश का जरिया बनाए और इन बातों पर हमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें बख्श दे, हमारे वालदैन को बख्श दे और तमाम अहले ईमान को बख्श दे। या अल्लाह हमारा जब खात्मा हो तो इस्लाम पर हो, हमारी जो मौत आए तो ईमान पर आए। आमीन व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन। आमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैरा।